बहू, बच्चे को खांसी जुकाम कब भी हो रखा है, उसे दूध बिल्कुल मत देना। बच्चे को कोल्ड और कफ में दूध देना चाहिए या नहीं? बच्चे को सर्दी होने पर सबसे पहले डाउट ये आता है कि आप बच्चे को दूध देना बंद कर दें। दादी, नानी, पड़ोस वाली आंटी सब एक ही बात बोलती हैं कि मिल्क देने से बच्चे को कफ बढ़ जाता है, पर सच क्या है? चलिए मैं बताती हूँ। बेबी को कफ एंड कोल्ड में मिल्क देना बिल्कुल सेफ है। मिल्क कफ नहीं बढ़ाता, बट कभी कभी म्यूकस थोड़ा थिक लग सकता है, पर बेबी के लिए मिल्क ही इम्यूनिटी, हाइड्रेशन और स्ट्रेंथ है। अगर बेबी 6 मंथ से छोटा है तो ब्रेस्ट मिल्क, फॉर्मूला मिल्क बिल्कुल कंटिन्यू रखो, और अगर 6 महीने से बड़ा है तो मिल्क के साथ वार्म फ्लूइड भी इंक्लूड कर सकते हो। बस ध्यान रखें, फीड के बाद बेबी को एकदम सीधा लेटाएं, उसको ज़बरदस्ती फीड ना कराएं। अगर बेबी बहुत ज़्यादा कंजस्टेड है तो छोटी छोटी क्वांटिटी में फीड दो। इस टाइम बेबी को मिल्क से ज़्यादा माँ का कंफर्ट चाहिए होता है, और बेबी के लिए माँ का मिल्क सबसे बड़ा कंफर्ट है। अगर आप भी सबसे पहले मिल्क बंद कर देती हैं तो कमेंट मी और इस रील को उन लोगों के साथ शेयर करें जो थोड़े कंफ्यूज्ड है।